तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो हम लोगों ने टायर जो इंस्टॉल करवा दिया है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह इसका लुक आ रहा है, ठीक है। बहुत ज़्यादा थोड़ा बल्की हो गया है पर हेवी लग रहा है देखने में। लोग यहाँ से देख सकते हो, लाइट ऑन करके दिखा रहा हूँ, ये देखो, देख रहे हो क्या लग रहा है। ये देखो रेलको का एडवेंचर, ठीक है। पीछे से ये लुक भी आप लोग देखो, ठीक है। तो फ्रेंड्स इतना मेहनत के बाद जो है टायर निकल गया है, ठीक है। वो साइलेंसर का नट खोलना पड़ा तब जगह टायर निकला, ऐसे नहीं निकल रहा था। आगे देखते हैं और क्या निकलेगा। आप लोग देख सकते हैं पीले का सामने का टायर, ठीक है, जो कभी लगा हुआ है। पीछे का टायर चेंज होने गया है, ये खुल चुका है टायर, ठीक है। चेंज करवा रहे हैं, ये वो शॉप है जिससे हम लोग चेंज करवा रहे हैं। यहाँ पे आप लोगों को देख सकते हो अपोलो बैटरी भी मिलता है यहाँ पे, ठीक है। मैं तो यहीं से करवा रहा हूँ, आप लोग भी यहीं से करवा सकते हो। और ये देखो क्या लग रहा है। तो इसका प्राइस हम लोग को जो है वो कुछ 1850 कुछ पड़ा। और इसका हम लोगों ने जो ये किया, मतलब इसको जो सेट करवाया उसके लिए आई गेस 200 लिया। तो टोटल हम लोग का पड़ा दोनों पेयर मिला के 4000 तक पड़ेगा। दोनों टायर लगा दिया, ठीक है। मैंने वीडियो में आपको दिखाई दिया कि कहाँ से मैं टायर लगवाया हूँ। आप लोग वहाँ पे जाइए, आप लोग को वहाँ पे अच्छा सर्विस भी मिलेगा। अगर टायर नहीं रहेगा तो वो लोग टायर मंगवा के आपको बोल देंगे, आप लोग को कुछ एडवांस करना पड़ेगा, वो टायर आपको लगवा देंगे, ठीक है। तो नया टायर लग गया, अपीलिया भी ठीक हो गया है। तो आप लोग बताओ आपको ये कैसा वीडियो लगा, ठीक है। और आप लोग अगर नहीं तो आप कांटेक्ट भी कर सकते हो, मैं उनका नंबर भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप लोग कांटेक्ट करके उन लोग से बात कर लेना।
अगर आप लोग कोलकाता में रहते हो, जैसे बाग बाज़ार हो गया या कहीं पर भी खन्ना वन्ना हो गया, अगर आपको ये टायर नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो आप वो दुकान से ले सकते हो। वो दुकान में आप लोग को ईज़िली टायर मिल जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।